तो फ्रेंड्स आज हम सीखने वाले हैं सुपर साउंड ऑडियो सेटिंग, जो कि वीवो के T4X मोबाइल में ये सेटिंग हम सीखेंगे। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें सेटिंग में जाना है। तो मैं आपको डिस्प्ले पर मैं सेटिंग का फाइल दिखा रहा हूँ। अब देखिए, तो हमें आना है सेटिंग वाले फाइल में। सेटिंग वाले फाइल में आएंगे तो हमें कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, साउंड एंड वाइब्रेट टोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करते ही हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा एप्स वाला। तो उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे तो आप ध्यान देना, ये आपके अंदर ये ऑप्शन और ये ऑप्शन ऑन होना चाहिए। तो आपको क्या होगा, ये जो आप देख रहे हैं, तो एक बीच में जो एक आपको ये वाला ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है, ये वाला, तो ये एप्लीकेशन का आवाज साउंड है ना, ऑन हो जाएगा। जैसे यूट्यूब देखेंगे या ये म्यूजिक सुनेंगे तो यहाँ पे इस तरह हम साउंड बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो ये सेटिंग है। उसके बाद हम बैक आते हैं। ठीक है, बैक आएंगे। बैक आने के बाद एक ऑप्शन और है, आप वो देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको। ठीक है, साउंड, तो उस पर आपको क्लिक करना है। मैं निशान लगा रहा हूँ, आप सही से समझ जाना। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना। ठीक है, फिर बैक आते हैं हम। फिर इसे इसमें किसी को भी चीज को हाथ नहीं लगाना। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे हमें सुपर साउंड देखने को मिल जाएगा। उस पर क्लिक करेंगे तो आप समझिए यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज है। ठीक है, ये हो गया हमारा नॉर्मल, जो कि हर मोबाइल में रहता है। उसके बाद नीचे है मूवी वाला ऑप्शन, उसके बाद नीचे है गेम वाला ऑप्शन, और ये है म्यूजिक वाला ऑप्शन। ठीक है, तो आप देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे रखेंगे, अगर आप यहाँ पे रखते हैं तो ये नॉर्मल रहेगा। ठीक है, अगर आप मूवी ज्यादा पसंद करते हैं तो मूवी वाले पे रख दीजिएगा। तो मूवी वाले ऑप्शन पर आप जब डालेंगे तो आपको बहुत अच्छा साउंड सुनने को मिलेगा। ठीक है, बहुत अच्छा साउंड सुनने को मिलेगा। मूवी मूवी का बैकग्राउंड हर चीज अच्छा आपको साउंड सुनने को मिलेगा। अगर आप गेमर हो, गेम खेलना पसंद करते हैं, तो जब गेम वाले ऑप्शन पर आपको जब उसे सेट कर देंगे तो उससे क्या होगा कि जब भी आप गेम खेलेंगे और किसी भी बंदे का पुशअप सुनना चाहेंगे तो आपको बहुत अच्छा साउंड सुनने को मिलेगा कि एकदम क्लियर कहाँ से गोली चल रहा है, कहाँ से बंदे आ रहे हैं, सब आपको क्लियर पता चलेगा। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये साउंड सेटिंग। ठीक है, इसी का नाम है सुपर साउंड सेटिंग। ठीक है, तो आई होप कि आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। उसके बाद हम बैक आते हैं। बैक आएंगे, उसके बाद थोड़ा नीचे आना है। तो यहाँ पे आप देखिए, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। तो उस पर हम क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद हमें यहाँ पे नीचे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमें एक साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक कर देंगे तो आप देखिए, अगर आपके मोबाइल में अगर आवाज नहीं आ रहा है, जैसे ऊपर के साइड से आवाज आता है और स्पीकर से आवाज नहीं आ रहा है, तो ये आपको मोबाइल में ऑफ होगा। तो इसे ऑन कर लेना। और एक होता है कि ईयरफोन में एक में आवाज आता है, एक में आवाज नहीं आता है, वो भी प्रॉब्लम मैं आपको बताऊंगा। या एक ऐसा होता है कि बहुत धीमा आवाज हमें सुनने को मिलता है। तो ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये ध्यान देना है कि इस साइड तो नहीं है, अगर इस साइड है तो बीच में ले आना, अगर इस साइड में है तो बीच में लाकर छोड़ देना। ठीक है, ध्यान देना आपको किस साइड में है, तो लेकिन बीच में रहना चाहिए, तभी हमारे मोबाइल में एकदम प्रॉपर आवाज सुनने को मिलेगा। तो आई होप कि इस सेटिंग से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। तो फ्रेंड्स, सुपर ऑडियो साउंड ये प्रॉब्लम अगर आपके मोबाइल में था, तो इस वीडियो के सेटिंग से आप अपने इस सुपर ऑडियो साउंड का जो सेटिंग है वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट सेटिंग के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।